बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। ये मेरे पास वीगो डाला है। मसला इसका ये है कि ये स्टार्ट नहीं हो रहा। स्कैन करते हैं, स्कैन करके चेक कर लेते हैं इसमें क्या कोड है। साथ में इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करें, शेयर भी करें। कोड चेक कर लेते हैं क्या आता है। और कोड नहीं आता तो 2-3 चीज़ें हैं, वो भी आपको साथ चेक करवाएंगे। अभी देख लेते हैं क्या कोड है। जी आप चेक कर सकते हैं, कोड नहीं आया तो आपको साथ में चेक करवाते हैं कि क्या क्या आप चीज़ें चेक कर सकते हैं। ये भाई स्पिल वाल है, ये आप चेक करें, स्पिल वाल है, ठीक है। और स्पिल वाल के साथ साथ आपने वायरिंग चेक कर लेनी है क्रैंक सेंसर की, और इन दोनों की वायरिंग जो सी है वो कंप्यूटर तक आएगी। 2 टेस्टर लेके अंदर तक ट्रेस कर लेनी है, स्पिल वाल की भी और क्रैंक सेंसर की भी, क्योंकि क्रैंक सेंसर का भी मसला हो तो पल्स नहीं आते। पल्स के साथ साथ आपने ध्यान रखना है कि फ्यूज़ भी आप लोगों ने सारे चेक कर लेनी है, अंदर से भी बाहर से भी। ये इसका स्पिल वाल है, ये बाहर निकाल के चेक करेंगे। अंदर भी चेक हो जाता है, लेकिन आप इसे निकाल के अच्छे तरीके से चेक कर सकते हैं। ये इसका रिंग है, आपने ध्यान रखना है ये ना गिर जाए। ये चेक करें, ये गाड़ी के ऊपर इस तरह नहीं था बोल रहा, अभी बाहर निकाला है तो वर्क कर रहा है। ये ऊपर नहीं था वर्क कर रहा। ये चेक करें, इसकी चेक करने का तरीका है, ये बात आपको आ रही होगी, ठीक होगा। ये मैं आपको बता दूं, ये इसका ग्रिप है और इसमें पल्स आते हैं। अब चेक कैसे करने हैं पल्स? 5 वोल्ट की ट्यूब ले लेनी है और इसके साथ तारें लगा लें और इसके अंदर उसको लगा के चेक कर सकते हैं। तो वो ऑन होगी, ऑन ऑफ होगी, ठीक है। अगर ऑन ऑफ ना हो तो मसला होता है, कंप्यूटर का भी मसला हो सकता है, वायरिंग का भी मसला हो सकता है, और स्पिल वाल तो बाहर निकाल के चेक होता है। उसके बाद देखते हैं, इसका पल्स वैसे नहीं आ रहा, मैंने चेक किया इसका पल्स नहीं आ रहा, और उसको भी चेक कर लेते हैं क्यों नहीं आ रहा, वो आपके साथ शेयर करते हैं। ये मैंने यहाँ से कंप्यूटर निकाल दिया, ये आप चेक करें ग्रिप इसकी, ठीक हो गया। वसीम ये इसका अब कंप्यूटर चेक करते हैं, कंप्यूटर ठीक हुआ तो ये लगा के चेक करते हैं। ये आप चेक कर सकते हैं, इसके अंदर भी कार्बन है, ठीक हो गया। ये मैं आपको ना पल्स चेक करवा देता हूँ। ये चेक पल्स नहीं है, स्टार्ट करेंगे गाड़ी तो ऑन होगी, सलफ मारेंगे तो सलफ मारे ज़रा, ठीक होगा। ये मैंने ग्रिप लगा दी है, अब सलफ ठीक हो गया, तो हमारी गाड़ी ओके हो गई है। ये आप चेक कर सकते हैं। स्विच भी इसका अपना ही लगाया हमने, क्योंकि स्विच बिल्कुल ठीक था, वो थोड़ा सा जाम था, बाहर हमने निकाल के WD-40 से उसको क्लियर किया। और इसके जो कंप्यूटर था, कंप्यूटर का आपने देखे हैं ग्रिप भी आपने चेक कर ली है। कंप्यूटर के ग्रिप में कार्बन था, इसलिए गाड़ी स्टार्ट नहीं की होगी, ठीक है। गाड़ी क्लियर है, यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं।